हमारा ब्रह्मांड रहस्यों से भरा पड़ा है। हमारे धरती के बाहर की दुनिया के बारे में हम अब भी काफी कम जानते हैं। स्पेस में जाने वाले एस्ट्रोनॉट्स कई बार ऐसी अजीबोगरीब चीजों का सामना करते हैं जिन्हें सुलझा पाना अब भी विज्ञान के लिए काफी मुश्किल है। ऐसी ही एक घटना 2003 में घटी थी, जब फर्स्ट चाइनीस एस्ट्रोनॉट यांग लुई स्पेस में गए थे। उन्होंने बताया कि उन्हें अपने स्पेस शटल में कुछ टकराने की आवाज सुनाई दी, मानो जैसे किसी ने एक लकड़ी के टुकड़े से स्पेस शटल को ठोक रहा हो। मगर अजीब बात तो ये है कि स्पेस में साउंड ट्रेवल नहीं कर सकता, इसलिए वो आवाजें उन्हें कैसे सुनाई दी इसे सुलझाया नहीं जा सका। मगर वो सिर्फ अकेले नहीं थे जिसने इस चीज का सामना किया था। 2005 से 2008 के बीच दूसरे चाइनीस एस्ट्रोनॉट्स ने भी इसी तरह की घटना के होने का जिक्र किया है।